हेलो दोस्तों, वेलकम टू दी आपके अपने चैनल मिडिल क्लास फैमिली मतलब कुछ भी। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सिस्कोडीन डीएक्स सिरप के बारे में। ये सिरप क्या होता है, इसके यूज क्या हैं, किस काम में आता है दोस्तों। तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे हैं सिस्कोडीन डीएक्स सिरप जो है, ये जो है सिंथोकाइंड लीडिंग स्टेप्स फॉर लाइफ फार्मा कंपनी के द्वारा बनाया गया है। दोस्तों ये जो सिरप है ये कफ सिरप है, मतलब खांसी के लिए ज़्यादातर यूज किया जाता है। और अगर इसके यूज के बारे में देखें दोस्तों, जैसे आपको दिखाई दे रहा होगा कि लिखा है सिस्कोडीन डीएक्स कफ सिरप, उसके नीचे लिखा है 3 पॉइंट में एंटी एलर्जिक एंटी टसू फॉर ड्राई कफ। मतलब दोस्तों ये जो होता है ये एलर्जी के लिए होता है। कफ अगर हमें खांसी आ रही है, सूखी खांसी आ रही है और उसके साथ कफ बन रही है, या फिर हमें कोल्ड की कंडीशन है, तो दोस्तों उसमें इसका हम यूज करते हैं। और अगर इसको हम कंपोजिशन की बात करें तो डेक्स्ट्रोमेथोर्परान एंड क्लोरफेनामाइन मैलिएट। दोस्तों ये जो होता है डेक्स्ट्रोमेथोर्परान, ये हमारा जो होता है कफ सप्रेसेंट होता है। ये हमारे ब्रेन के कफ सेंटर को जाके मैसेज देता है और जिसे सप्रेस कर देता है। और क्लोरफेनामाइन मैलिएट जो होता है ये हमारा एंटी एलर्जिक है दोस्तों। ये एलर्जिक कंडीशन में हमारे दिया जाता है, जैसे एलर्जिक कंडीशन रनिंग नोज, इचिंग वगैरह है, या कोल्ड की कंडीशन है तो उसमें हम देते हैं। और दोस्तों जैसे कि देखा जाए तो इसको मतलब डोजेज की बात करें तो किसको कितना लेना है, कैसे इसे लिया जाता है, तो दोस्तों आप देख सकते हैं डोजेज में लिखा है कि एडल्ट्स 5 ml 4 टाइम्स डेली, मतलब कि दिन में 4 बार, सुबह, दोपहर, शाम और रात को दोस्तों। अगर वहीं छोटे बच्चे जो 6 साल से कम के हैं तो उनको भी 4 टाइम्स हम 2.5 ml मतलब ½ टी स्पून फुल दे सकते हैं। और 2 से 6 वर्ष के बच्चों की बात करें दोस्तों तो उसको 1.5 ml मतलब 1.25 ml यानी कि 1.25 ml दे सकते हैं 4 टाइम डेली। फिजिशियन के अनुसार, मतलब हमारे डॉक्टर जो प्रिस्क्राइब करेंगे वो बताएंगे। और दोस्तों ये 100 ml का सिरप है। और इसको जो है कि हमें यूज करने से पहले देखिए लिखा है ऊपर सेक वेल बिफोर यूज, मतलब इसको यूज करने से पहले सेक करना है दोस्तों। और बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अच्छा सिरप है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं तब तक के लिए अगली वीडियो में दोस्तों।